दुनिया के सबसे खूबसूरत इंसान ये पानी का टंकी देखे हैं। हमारे साथ एक जाहिल इंसान है जो कि उसको झरना बता रहे हैं। इतने अनपढ़ गंवार लोगों के साथ रहना। और मेरे साथ एक दुनिया के सबसे बदसूरत इंसान मचाल। मसा तो कुछ कहना चाहेंगे आप? लखनऊ पहुंच गए हैं आप, नवाबों की सिटी में। खुशी हुई है सफर देख के। हाँ, लखनऊ पहुंच गए हैं, बहुत अच्छे पहुंच गए हैं। वाह।